हेलो फ्रेंड्स, आज हम बताएंगे आपको कि आप अपने फ़ोन में बहुत ही अच्छा ट्रिक अपना सकते हैं। तो कैसे, इसके लिए आप हमारी वीडियो में बने रहें और देखते रहिए शुरू से लास्ट तक। तो आप बात करते हैं सीधा पॉइंट की कि भाई अपने म्यूज़िक को मतलब क्वालिटी किस तरह दें। इन सैमसंग के केस में 31, 51, 31 ऐसे ये आप कैसे लें तो बताते हैं। चलो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप अपने इसमें फ़ोन में कहीं भी कोई सा भी यूट्यूब पे म्यूज़िक वगैरह आप सुनोगे तो उनकी जो साउंड क्वालिटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा अलग, बेकार या फिर बेकार नहीं तो अच्छी नहीं होती। तो उसको क्वालिटी को अच्छी करने के लिए हम क्या करेंगे, तो आइए हम आपको बताते हैं। सबसे पहले आपको अपनी ऊपर से नोटिफिकेशन पैनल डाउन करना है, स्टेटस बार में यहाँ पे देखना आपको इसको स्लाइड करना है। स्लाइड करके जो ये डोल्बी एटम्स ये जो लिखा है इन्होंने बता दें कि अभी नहीं होगा। इन्होंने मोबाइल ने बताया कि बिना लीड के ये नहीं होगा। तो दोस्तों 1 मिनट में आप अपनी लीड लगा लेता हूँ। लीड लगाने के बाद मैं बताता हूँ आपको। 1 मिनट, लीड लगाने के बाद ये ऑन हो जाएगा। हाँ दोस्तों, मैंने अपनी लीड लगा ली है। तो अभी मैं कोई भी सॉन्ग बजाऊंगा, अपने फ़ोन में कोई भी सॉन्ग चलाऊंगा तो उसकी क्वालिटी जो बिना इसके ऑन किए, अभी मैं इसको ऑफ़ कर देता हूँ। तो आप इसको ऑफ़ करके सुनियो और फिर ऑफ़ करने के बाद ऑन करके सुनिए तो आपको बहुत ही ज़्यादा अंतर मिलेगा। अभी मैं इसको वापस से ऑन कर देता हूँ क्योंकि मेरे को तो क्वालिटी अच्छी ही चाहिए भाई। दोस्तों इस तरह आपके सैमसंग मोबाइल्स में इस केस से, इस ऑप्शन को ऑन करने से आपकी साउंड क्वालिटी, सॉन्ग्स की जो क्वालिटी होगी वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, बने रहिए हमारे चैनल पे। थैंक यू, बाय बाय।